अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हैं जी, आपको भारत दुबई मीना बाज़ार दिखाते हैं। तो इसमें मैंने वॉइस ओवर कुछ नहीं किया, जैसी रिकॉर्डिंग है वैसी बस आपके सामने जो है ना रख दी है। तो आए देखते हैं मीना बाज़ार भारत दुबई। हमने ये है कि बस अंदर जाके देखे अरबिक ड्रेस, मॉडर्न ड्रेस, ये देखें दूल्हा ड्रेस, इंडियन दूल्हा। न्यू कबाब अल मदीना रेस्टोरेंट। यहाँ पर छोटे छोटे रेस्टोरेंट और कफ्तेरिया बहुत ज़्यादा है। रेस्टोरेंट हम लोग जा रहे हैं जी इसके अंदर मार्केट। साबुन राइट साइड में कैश कबूतर, साबुन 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 bawa sabun, daun. Market. Aha! Wow! I make a ready video. Yeah! Wow! ये डब असली नहीं लग रहा मुझे। कुछ नहीं चाहिए कितने दी देना ब्रांड वाची कितने दी कापी दे दें? चेक कर लो तो क्वालिटी ਦੇ ਡਿਪੈਂਡ ਹੈ। ਮਾਸਟਰ ਕਾਪੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਫਸਟ ਕਾਪੀ ਹੁੰਦੀ, ਥਰਡ ਕਾਪੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਸੈਕਿੰਡ ਕਾਪੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ फर्स्ट कापी दी कितने दी? ਉਹਦੀ ਅਲੱਗ ਪ੍ਰਾਈਸ ਹੈ, ਘੱਟ ਹੀ ਹੈ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। सही है। ਦੇਖਣਾ ਕੁਝ बाकी कितने नहीं ब्रो फिर भेजना भी है कितने? ਹੋਰ ਕੁਝ बस सही चाहिए चूड़ा यार चाहिए। ये 2.6 2.5 एक ही होता है साइज पक्का ਮੀਡੀਅਮ ਸਾਈਜ਼ ਹੈ। सही है। ਹੋਰ ਕੁਝ ਦਿਖਾਓ ਨਾ ਸੈਟ ਸੇ बच्चों के कितने दे सेव कर है 10 साल या जेडे उत्ते सेट ने ਇਹ 40 50 60 ये छोटी सी दुकान है। आई थिंक पहले मैं इठी लेके गया हां। बंद गली में अभी खुशी रेडी सिनेमा चौथन exchange wine shop मोबाइल कवर परफ्यूम दुकानें बंद हो रही हैं ज़्यादातर, टाइम हो गया अभी। साड़ी वगैरह
यहाँ पर ज़्यादा परफ्यूम की शॉप है गाइस। बाजार के साथ साथ ही है, बाजार के अंदर ऐसा ही है। ये बाबा शहजाद की तस्वीर थी। ये देखो, आई थिंक हिस्टोरिकल, ये दरख्त भी पुराने हैं। ये शायद कोई पुरानी गाड़ी है, पुराने ज़माने की। गलियाँ देखिए पुराने वक्तों में। इधर सफर निकल गया क्योंकि हम लोगों ने जाना है इधर बाज़ार में। आपको थोड़ा बाज़ार दिखाते हैं और थोड़ा सामान भी लेना है, वो भी ले लेते हैं। सॉरी, आई एम आल्सो फोटोग्राफर, थैंक यू। अल हयाम हार्टिज रेस्टोरेंट। ये देखें जी, इस टाइम पर तो शायद बंद हो गया ये हिस्ट्रिकल प्लेस, हिस्टोरियन प्लेस। आई थिंक बैतुल खैर लिखा हुआ है। ये पुराना कल्चर, पुरानी बिल्डिंगें, इनको रीबिल्ड किया हुआ है, पुराने घरों को यहाँ पर रेस्टोरेंट्स वगैरह और कल्चर की चीज़ें बनाई गई हैं। देखें, हिस्टोरिकल बंद हो गया अभी, ये बहुत टाइम हो गया इस वजह से। रात के तकरीबन 10:30 हो गया। ये बार दुबई में है। लोगों ने लाइटें जलाई हुई कुछ के। बुर्ज खलीफा, अरबी के मुजस्मे, कैमल, एलिफेंट, ये देखिए, ये रंग बिरंगे बर्तन और ये अरबी की ड्रेसेस। ये शायद ओपन है लेकिन हमने लेना कुछ नहीं, हम अंदर क्या लेने जाएंगे। तो ये अभी तो बंद है बहुत सारी दुकानें, फिर इंशाल्लाह देखेंगे किसी दिन के टाइम।